जो दीन देकर गए ना इस्लाम ये कौन सा दीन है फितरत फितरत के, के मोरों तो को कौन न चाह रहा है वो ही खुदा है मोरों के अंदर ये सॉफ्टवेयर किसने भरा हुआ है अल्लाह रबाल में कोयल की कोक है बुलबुलों की चहचहाहट है चश्मे हैं आबशारे हैं ये सारा हुसन कायनात में पैदा करने वाली कौन सी ज़ात है जो मोहम्मद पर कुरान उतारने वाली जात? है। वो खुदा इतना खुश्क नहीं है उसके पैगाम को पहुंचाने वाले खुश्क हो, हो चुके हैं रसूल पार मदीना मनवरा तशरीफ लाए तो इस्तकबाल उनका क्वाली से नहीं हुआ से कहते हैं भाई रिदम के साथ अल्फाज का जुबा से अदा करना और साथ किसी चीज की रिदम पैदा करना तो वो क्या हुआ डफ के साथ उस जमाने का जो आलाते मौसी थे यही इंस्ट्रूमेंट थे ना उस वकत ये इजाद ईजादने हुए थे अभी तो उस वकत के आलाते मौसी इस्तेमाल हुए रसूल पाक के इस्ताल पर हजूर उठने के ऊपर है तो हजूर खुश हो रहे हैं आपने मना नहीं फरमाया मौसीकी को वरना हजूर फरमाते कि भाई है मेरे सहाबा है सची हो ये क्या कर रहे हो हराम काम है ये तो हजूर खुश हुए इस तरह एक दो चार छ दस नहीं अट्ठारह हदीस रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौसीकी के जवाज में है बुखारी की है मुस्लिम की है बुधाऊ की या इतना वक्त नहीं है बहुत कुछ है सिलसिला चिश्तियाँ जो है इसकी तारीख सैकड़ों साल पुरानी है अरे मोन चिश्ती को आठ सौ साल हो गए उनसे पहले से ये सिलसिला चत्तिया चला आ रहा था हजरत अबू शामी से खरे अबू यूसफ चिश्ती से खरे मदूत चिश्ती से तो इस सिलसिले ने दुनिया जहान के अंदर अल्लाह रसूल का पैगाम पहुंचाया है फिर दूसरी बात हज कहाँ पर होता है कौन से मुल्क में होता है सऊदी अरब सऊदी अरब का कौमी तराना है बैंड बाजों के साथ गाया जाता है जब परचम गुशाही बादशाह करते होता है ना वहाँ लाखों मुफ्ती आने काम है नफाजे कराम है उलमाएँ का राम है खाना काबा वहां है और बैंड बाजों के साथ वो तराना होता है और बादशाह नाचते हैं तलवारें पकड़ के जुबे बेबहन के होता है कि नहीं आपको पता होना चाहिए आप हैं सिलसिला चिश्तिया वाले यह आपके ऊपर अटैक होते हैं आपको पता होना चाहिए कोई बात करे सवाल करे एक तो आप दस जवाब दे तो अगर कहते हैं जी वो नबी पाग ने कानों में क्या दे लिया था उंगलियां क्या, क्या वजह थी बांसरी की आवाज तो वो वही नाजल हो रही थी साहबा कराम भी सुन रहे थे रसूल पाक भी सुन रहे थे वही नाजल हुई है जबराईल तशील हजूर ने कानों में उंगलियां दे ली हजूर उधर मसरूफ हो गए साहबा को कहा तुम सुनते रहो ऐसा नहीं होता कि नबी खुद आराम से बचे और साथियों को क्या आराम काम करे समझ तो हजरत ऐशा सदीका से कहा कि वो जो हैं अनसार ये गाना बजाना पसंद करते हैं वो शादी हुई है गाने बजाने वाले भेजे हैं साथ के नहीं नबी पाक बाग सल्ला फरमाए तो मकसद कहने का ये है इस्लाम खुश मजहब नहीं है इस्लाम खुश मज़हब रह खुश रहने वाला मज़हब है खुश रखने वाला शादी की तकरीब पे कहते नहीं है कि उसको उसका ऐलान करो क्या मतलब मनाती है ना ये बैंड बाजे जो बजते हैं शादियों पे ये उसी हुक्म की तामील है कि लोग पूछते हैं कि क्या है क्या है, शोर हो रहा है मेरी फला की शादी है पता चल जाए ताकि तो जो मौसीकी है ये फितरत के अंदर शामिल है क़ुरान जो है इसको सेवन ट्यून्स के अंदर गाया जाता है दुनिया इसको क्या कहते हैं इलम किरात अजान दी जाती हैं ईरान की ट्यून और है मिस्र की और है तुर्की की और है सऊदीया की और है, है ना तो ये क्या है ये लय है ये गले से सोर ताल निकालना इसी को कहते हैं ना अलवा तो अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर तो उसको कैसे गाया जाता है गाकर दिखाएं नहीं जुबानी वजह भैरवी हाँ, में गाओ हां वजह भैरवी में गाई जाती है अल्लाहू अकबर अल्लाहू अकबर तो ये हैं गाया कैसे जाते है भैरवी में हेलो अल्लाहू अकबर अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ये है मौसी अकबर असर हो रहा है ना ये दिल पे असर करने रू के रूह की, रू की गजा है मौसी तो मकसद कहने का ये है पूरी का जमाल अल्लाह खूबसूरत और खूबसूरती को पसंद फरमाता है तोते का रंग ग्रीन बनाया उसकी चोंच रेड बना दी इतने रंग कहां से लाता है अल्लाह सूर्य रहमान जो है उरूस और कुरान है कुरान का सारा हुसन सूर्य रहमान के अंदर है तो उसको पढ़ा करें आप। आपके घरों में पढ़ी हुई है ये पूरी कायनात के ऊपर हुकूमत करने वाली किताब किसको क्या कहते हैं कुरान ये शायरी के असूलों के ऊपर नाजल हुआ रसूल पाक पर तो हमें कम अज कम सिलसिला चिश्तियाँ वालों को इन चीज़ों का पता होना चाहिए ये एक इसके अंदर राज है आरफीन काम फरमाते हैं कि समा एक राज है जो हर किसी की समझ में नहीं आ सकता मोला रू फरमाते हैं कि अंजीर जो है ये हर परिंदे की गजा नहीं है अंजीर हर परिंदे की सुचे मोती जो खाता है वो परिंदा खास होता है श्री मुर्ग उसे कहते हैं हुमा जो है जिसके सर के ऊपर बैठ जाए वो बादशाह बन जाता तो हर कोई समा सुनने पर कादिर नहीं।, नहीं है क्यों क्योंकि आई नहीं आवाजें दोस्त सूखी लकड़ी सूखा पीतल और ये ऊपर जो खाल लगी होती है इसके ऊपर हाथ मारते हैं तो ये सारा कुछ तो लकड़ी है पीतल है ये तो ये की आवाज कहां से आ रही मसनवी का जो आगाज किया है वो कहाँ से किया है बिशनवाज नू हकायद मी कुनत बस जुदाई है शिकायत मी कुनत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रामतल हस्त कुरान दस जबान पहलवी ये फारसी में कुरान का तर्जुमा है मौलाना रूम को इलामा इकबाल ने अपना पीर मरशद बांगे द्रा पढ़ के देखे बाल जबरी जरब कलीम जावेदनामा हर जगह अपने पीर मुर्शद का जिक्र करती है सवाल यह पैदा होता है ये शायर मशरक बानी जो क्या कहते हैं मुश्वर पाकिस्तान इस्लामी मुल्क का तस्वर देने वाले इन्होंने तसवर दिया था पाकिस्तान के मुसलमानों का एक अलग मुल्क होना चाहिए तो वो कहते हैं पीर रूमी खा करा अकसर कर मेरे पीर रूमी ने मुझे मट्टी से सोना बना दिया इकबाल और मौलाना रूम के दरमियान आठ सौ साल का फर्क है ये सात सदियों का गैप तो उनको फैज कैसे मिल गया तो साबित ये हुआ कि रूहानियत जो है ये टाइम एंड स्पेस के असूलों से मावरा चीज है जमा मकान की हदूद व्यूज में नहीं आती रसूल पार से जैसे साहबा क़राम फैज ले रहे थे आप आज चौदह सौ साल के बाद भी ले सकते हजूर कहीं गए नहीं है हर एक जमाना हजूर आपका जमाना है हम हजूर के जमाने में बैठे हुए ये सारे हजूर के रंग है चिश्तिया रंग किसका है ये रंगे मोहम्मदिया है नक्शबंदिया शोरबरदिया कादरिया जुनेदिया अवैसिया ये जितने भी दुनिया के अंदर ये किसके रंग हैं ये सब सरकार के और हर सिलसिले को फैज कहाँ से आ रहा है मदीना मनोफर से पावर स्टेशन वहां से है लाइनें मुख्तलि हैं जंक्शन एक है मकसद एक ही है कि हमने अल्लाह की तरफ जाना है और उधर जाने के सौ तरीके हैं आपने कराची जाना है ट्रेन पे चले जाए बाई रोड चले जाए डाइवो पे चले जाए बाई एयर चले जाए पहुंचना आपने मंजिल पे है तो ये सारे सिलसिले जो है अल्लाह की तरफ ही लेके जा रहे हैं जी विस्मत